आँख खोलकर चीखना बहुत ही कठिन है या यूं कहें कि नामुमकिन है। दरअसल जब हमारी नाक में कोई धूल का बड़ा कण फंस जाता है तो हमारा दिमाग फेफड़ों को उसे बाहर निकालने का संदेश देता है और उसी को बाहर निकालने के लिए हमारे फेफड़ों को अधिक हवा बाहर फेंकनी पड़ती है। और दोस्तों, पलके झपकाने के लिए ट्राइजेमिनल नर्व जिम्मेदार होती है। ये नर्व चेहरे, आँख, मुंह, नाक तथा जबड़े को नियंत्रित करती है। लेकिन जब हमें छींक आती है उस समय मस्तिष्क हर तरह का अवरोध हटाने का निर्देश देता है और उस समय यह मैसेज इस नर्व को भी मिलता है। और दोस्तों, इसी वजह से छींकते वक्त हमारी आंखें बंद हो जाती है।